हेलो गाइस, वेलकम टू आईआर इंजीनियरिंग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। भाइयों, हमने भाई की बीएमसी तैयार करी है, 2000 लीटर की कंप्लीट हो चुकी है। सर आए हैं लेने के लिए, ये बताएंगे अपने बारे में। जी, मैं मुजफ्फरनगर से आया हूँ और मेरा दूध का व्यापार है और मैंने 2000 लीटर की बीएमसी बनवाई है और भाई ने बहुत बढ़िया बीएमसी बनाई है और रेट टॉप क्लास का मिला है। और भी जगह हमने रेट ट्राई करा था, सबसे टॉप रेट हमें यही मिला है और क्वालिटी और व्यवहार वो एकदम टॉप है। भाई ने बिल्कुल टॉप बीएमसी बना के दी है। तो भाइयों, किसी भी भाई को डेयरी इक्विपमेंट में बीएमसी, पेस्चराइजर, मिल्क, आईबीटी और चिलिंग सेंटर भी लगवाना हो तो हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें।